शहद खांसी से छुटकारा भी दिलाता है। आपने अक्सर देखा होगा कि कई लोगों को रात में सोने से पहले अचानक खांसी आने लगती है। ये किसी गंभीर बीमारी का खतरा भी हो सकता है या फिर समान रूप से आने वाली खांसी भी हो सकती है। वैज्ञानिकों की माने तो शहद में कुछ ऐसे गुण पाए जाते हैं जिसको खाने से खांसी की समस्या से निजात मिल सकती है। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें। और माई हेल्थी लाइफस्टाइल टिप्स को फॉलो करें यूट्यूब पर, फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर और टेलीग्राम पर। सभी के लिंक मैंने वीडियो के टाइटल में दी हैं। थैंक यू।